अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सभी लोगों के? सब लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े से होंगे, उम्मीद करती हूँ मैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना मटर पुलाव। जी हाँ, बहुत ही अच्छा मटर पुलाव बना था। तो मैं आज ये बनाऊँगी, आज आपके साथ इसकी रेसिपी मैं शेयर करूँगी। सो यहाँ पर पैन ले लिया और मैंने ऑयल जो है ना वो डायरेक्ट डाल दिया था बग़ैर मेजर किए, तो मुझसे थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल हो गया था। यहाँ पर आप लोग एक बड़ा चम्मच खाने का ऑयल ले लीजिएगा, वो काफ़ी रहेगा। यहाँ पे 4 से 5 टुकड़े जो थे वो दालचीनी के और 4 लौंग, इसके अंदर सिर्फ ये 2 चीज़ें जाएंगी और इसे थोड़ा सा हमें तेल में फ्राई कर लेना है अच्छे तरीके से। फिर उसके बाद यहाँ पर मैंने एक मीडियम प्याज डाला था। ये इतना ज़्यादा ऑयल उड़ रहा था ना जाने क्यों, तो फटाफट मैंने प्याज ऐड किया। अब प्याज को जो है वो मैं ब्राउन करूँगी, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, बस लाइट सा कलर देना है। वो जो ज़्यादा ब्राउन हो जाता है वो अच्छा नहीं लगता। अब फुली भर के अदरक लहसुन, ये थोड़ा क्रश सा टाइप का था, एकदम प्लेन नहीं था। तो यहाँ पर इसे भी भून दिया। अब 100 ग्राम मटर और साथ ही पुदीना भी ऐड कर दिया और बस इसे थोड़ा सा इन सब चीज़ों में फ्राई करूँगी। जब फ्राई होते हैं ना थोड़े मटर, तो थोड़ा सा क्रंची लुक आता है, मतलब खाने में टेस्ट अच्छा आता है पुलाव का। अब यहाँ पर आधा चम्मच नमक डाल दिया और आधे ही चम्मच जो है वो कुटी हुई मिर्चें, क्योंकि बहुत कम मिर्चें खाने की बात है मेरे साथ, तो इसलिए मैं कम मिर्च मसाले जो है वो प्रेफर करती हूँ। आप लोग अपने हिसाब से तेज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे भूनने के बाद पानी ऐड कर दूँगी इसमें 2 कप और इसे मैं गलने के लिए छोड़ दूँगी मटर को। और यहाँ पर जो है मटर जब तक गल जाएंगे तो हम अपने चावल वगैरह सेट कर लेंगे धो धुला कर। तो यहाँ पर मटर गलने के बाद मैंने 1.5 गिलास चावल जो है वो धोकर और उसे थोड़ा सा भिगो दिया था, बस जब तक मटर गले जब तक चावल मैंने पानी में रखे थे। तो यहाँ पर मटर गलने के बाद अब मैं चावल ऐड कर दूँगी और चावल ऐड करने के बाद ये आधा कनौर क्यूब मैंने डाला यहाँ पर। और यहाँ पर अब जो है कनौर क्यूब के बाद नमक टेस्ट करने के बाद मैंने पानी और डाला और उसके बाद 4 हरी मिर्चें मैंने ऐड करी हैं। सो यहाँ पर हरी मिर्ची वगैरह ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके और रख देंगे दम पर। 20 मिनट से इसका दम है, आई मीन टू से कि 20 मिनट तक दम पे लगाना है। उसके बाद देखिए कितने ज़बरदस्त जो है मेरे शाइनी वाले चावल जो है वो पुलाव रेडी है और ये बहुत ही टेस्टी बना था। आप इससे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें कोई जो है मुश्किल नहीं है, बहुत इजी रेसिपी, बहुत आसान सी रेसिपी, और आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा। आप लोग प्लीज़ फ़ीडबैक दीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट्स कीजिए। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और ये आप चटनी के साथ सर्व करें, सलाद के साथ सर्व करें। मैं तो बिल्कुल सिंपल इसे लहसुन की चटनी के साथ खाती हूँ यहाँ पर। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।